5 अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट नेचर। फैक्ट नंबर 1, यह फोटोशॉप फोटो नहीं, यह न्यूजीलैंड में गिब्स फार्म में स्थित हॉरिजॉन नाम की एक वास्तविक प्रतिमा है। फैक्ट नंबर 2, नर मच्छर सिर्फ 10 दिनों तक जीवित रह सकते हैं, वहीं मादा मच्छर की लाइफ 40 से 50 दिनों तक होती है। फैक्ट नंबर 3, कनाडा का यह रोडोडेंड्रॉन पेड़ 128 साल पुराना है। यह पेड़ अपनी उम्र के साथ साथ खूबसूरत होता जा रहा है। फैक्ट नंबर 4, स्क्रीच आउल नाम की यह उल्लू प्रजाति छोटे टेकास ब्लाइंड स्नेक नाम के सांप को पकड़कर उसे अपने घोंसले की सफाई करवाता है। सांप उन सभी परजीवों को खाकर घोंसले साफ कर देता है जो उल्लू के लिए हानिकारक है। फैक्ट नंबर 5, टरंटुला नाम की मकड़ी बिना खाए 2 साल से अधिक समय तक जीवित रह सकती है।